अबे उड़ जाता है ना, मैं हाथ लगाने लगता हूँ ये उड़ जाता है। पकड़ लो। अबे कैसे पकड़ू? इधर है, इधर है, शयान हटो। तुराब ये काटेगा मुझे। ध्यान से तुम लेके जाओ, जाओ, कुछ नहीं होता। एक मिनट। यार ध्यान से। भाई इसने कुत्ते से भी ज्यादा जोर से काटा है मुझे। अभी अंदर जा भाई, अंदर जा, चल। शाबाश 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 शाबाश। तो शुक्र है मैंने इसको पकड़ लिया है। इसने मुझे काटा है, खून भी आ रहा है मुझे। कोई बात नहीं, इसको मैंने पकड़ लिया, इतना काफी है मेरे लिए। बाकी इसने काटा बड़े जोर का है। ऊपर से ग्रे ने सर पे चूंच मार दी मुझे। दिखाओ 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 कहाँ लगा यार। इतना सा यार, कल मुझे इतना गहरी चोट लगी थी सिप्तान। इससे तुम कह रहे हो कि मुझे दर्द हो रहा है यार। अफसोस है सिप्तान, इतना भी बर्दाश्त नहीं है तुम में।